أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بحمد الله تعالى سورة نساء کی پانچ آیتیں تلاوت ہوئی ہیں. آیت نمبر 118, 119, 120, 121, 122. پچھلی آیات میں اتنی بات واضح طور پر سمجھ میں آئی تھی کہ جو لوگ شرک کرتے ہیں, چونکہ شرک کی تردید آ رہی تھی, وہ جن دیوتاؤں کو پوجتے ہیں ان میں اکثر عورتیں ہیں, مؤنثات ہیں, عورتیں ہیں, دیویاں ہیں, اور یہ شیطان کا چکر ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان سے بچنے کے لیے دعا بتلائی تھی, اللہم انی اعوذ بک من شر الشیطان وشرکی. اے اللہ, میں پناہ میں آتا ہوں آپ کی شیطان کے شر سے اور اس کے شرک سے, کیونکہ شیطان شرک کا سبب بنتا ہے, شرک کرواتا ہے. اس کا ریزن یہی ہے کہ شیطان انسان میں وسوسے ڈالتا ہے. ایک تو یہ معنی ہے اس کا. لفظ شرک جو ہے دو طریقے سے لکھا بھی جاتا ہے, پڑھا بھی جاتا ہے, معنی بھی مختلف ہے. ایک ہے شرک, اس کا تو یہی معنی ہے کہ وہ شرک کرواتا ہے اللہ کا پارٹنر, اللہ کی ذات و صفات میں, اختیارات میں, عبادات میں دوسروں کی عبادات کرواتا ہے, دوسروں کے اختیارات منواتا ہے, تو شرک ہو گیا. ایک شرک زبر کے ساتھ, اللہم انی اعوذ بک من شر الشیطان و شرکی. شرک کا معنی ہوتا ہے جال. اے اللہ, میں تیری پناہ میں آتا ہوں شیطان کے شر سے اور اس کے جال سے. تو جال قابو کرنے کے لیے ڈالا جاتا ہے نا, جس چیز کو بھی قابو کرنا ہوتا ہے اس پہ جال ڈالتے ہیں. تو یہ اللہ کے رسول نے یہ دعا سکھائی تھی
کہ شیطان سے بچنے کے لیے یہ کہا کرو کہ اللہ ہم تمہاری پناہ میں آتے ہیں، شیطان کے شر سے بھی ہماری حفاظت فرما اور اس کے شرک سے بھی یا اس کے جال سے بھی ہماری حفاظت فرما. بہرحال شیطان کا غلبہ ان پر ہوتا ہے جو شیطان سے دوستی کرتے ہیں، جو شیطان سے دوستی نہ کرے اس پہ شیطان کا غلبہ نہیں ہوتا. والذین ہم بھی مشرکون قرآن کہتا ہے، اور وہ لوگ جو اس کے ساتھ شرک کرتے ہیں، کیا مطلب؟ ان کی دوستی ہوتی ہے اس کے ساتھ اور پھر شیطان بڑے خوبصورت انداز میں ان کے اوپر جال ڈالتا ہے، اس لیے کہ اس نے روز اول سے قسم اٹھا کر اللہ کے سامنے کہا تھا. پہلے دن اس نے قسم اٹھا کر اللہ کے سامنے کہا تھا کہ میں انہیں چھوڑوں گا نہیں، مجھے آپ لمبی زندگی دے دیں پھر دیکھیں کہ میں کیا کرتا ہوں آپ کے مخلوق کے ساتھ، اور ہوگا قیامت تک ایسے، کبھی بھی ایسے نہیں ہوگا کہ اللہ کو ماننے والے زیادہ ہوں، ہمیشہ ایسے ہوگا اللہ کو ماننے والے تھوڑے ہوں گے، شیطان کو ماننے والے زیادہ ہوں گے. یہ ضابطہ ہے، ابھی بھی آپ دنیا کا ریشو دیکھ لیں، 1.25 سے 1.5 ارب کی آبادی ہے اور مسلمان کہلانے والے 1 ارب ہوں گے، بس اس سے زیادہ نہیں. 4.25 ارب جو ہیں وہ غیر مسلم ہیں، اگرچہ وہ اہل کتاب کہلاتے ہیں لیکن شرک تو کرتے ہیں. تو اور جو مسلمان کہلاتے ہیں پھر ان میں کتنے مسلمان ہیں شیطان کی چالوں سے بچے ہوئے ہیں، جو شیطان ان سے شرک نہیں کرواتا. شیطان تو انہی پہ ہاتھ ڈالتا ہے جن کے پاس ایمان ہوتا ہے. کافروں سے تو وہ مطمئن ہے کہ وہ تو ہیں ہی کافر، وہاں تو اسے محنت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ تو مسلمانوں پہ کام کرتا ہے کہ یہ میں اپنے جال میں پھنساؤں اور یہ اللہ کے ساتھ شرک کریں. اس لیے کہ اگر آپ سرچ کریں تو نیکیوں کی جو اصل الاصول ہے، یعنی بنیاد ہے، جو اصل چیز ہے نیکیوں میں، وہ اللہ کی توحید ہے. اور گناہوں میں جو بنیاد ہے وہ شرک ہے. اگر آپ تحقیق کریں، تجزیہ کریں، تو نیکیوں میں اصل اللہ کی توحید ہے اور گناہوں میں اصل شرک ہے. جب ہی تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ بے شک اللہ نہیں مغفرت کرے گا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، جو اس کے ساتھ کسی کو شریک کرے گا اللہ اسے کبھی معاف نہیں کرے گا. ویغفر ما دون ذلک، اس کے علاوہ جس کو چاہیں گے معاف کر دیں گے. لیکن یہ ہم پکی بات بتا دیں کہ ہم مشرک کو معاف نہیں کریں گے. اگر شرک پہ مر گیا اس کی معافی کی کوئی شکل نہیں ہمارے پاس، ہم نے اپنی ذات پر واجب کر دیا ہے کہ ہم مشرک کو معاف نہیں کریں گے. یہ اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 116 سورہ نساء میں واضح طور پہ اعلان کر کے بتا دیا. کیوں؟ کہ وہ من یشرک باللہ، جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے، فقط ضل ضلالا مبینا بعیدا، فقط ضل ضلالا بعیدا، وہ گمراہی میں بہت دور جا پڑا ہے جہاں مڑنے کا راستہ ہی نہیں ہے. ایک ہی راستہ ہے کہ توبہ کرے، باقی کوئی راستہ نہیں. اور مشرک جو شرک کرتا ہے وہ تو اسے اچھا سمجھ کے کرتا ہے نا، وہ اسے برا سمجھتا ہوتا تو کرتا ہی کیوں، وہ سمجھتا ہے کہ میں جو کچھ کرتا ہوں یہ بہتر ہے، اس لیے وہ اسے برا تو نہیں سمجھتا. اور مزے کی بات یہ کہ وہ اسے بہتر سمجھ کے کرتا ہے اور وہ کر رہا ہوتا ہے نقصان اپنا، اتنا شدید نقصان کر رہا ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے آج کے درس میں یہ فرمایا کہ شیطان انسان کو شرک کے راستے پہ کس طرح ڈالتا ہے. یہ میں نے گزشتہ درس میں بتلایا تھا کہ آئندہ کی آیات میں اللہ رب العالمین ہمیں یہ بتائیں گے کہ شیطان انسان کو شرک کے راستے پہ ڈالتا کس طرح ہے. کیونکہ جب اللہ رب العالمین انسان اول کو بنایا، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو، تو وہ کچھ چھپا کے تو نہیں بنایا، شیطان کے سامنے بنایا تھا، شیطان وہاں موجود تھا. آدم شیطان کے سامنے بنائے گئے، اللہ نے بنایا اس کو، اور بنانے کے بعد
अल्लाह ने हुक्म दिया कि इसको सजदा करो, फरिश्तों ने अल्लाह की बात मान ली, सजदा कर दिया। शैतान ने अपनी नई बात मानी, उसने अपना फलसफा झाड़ा, खलकतनी मिन नार व खलकतहू मिन तीन, मुझे तुमने आग से बनाया है, इसको मट्टी से बनाया है। मट्टी जलील चीज है, आग बुलंद चीज है, बुलंद चीज जलील के आगे कैसे सजदा करे? ये तो आदम को चाहिए मुझे सजदा करे, मैं इसको सजदा कैसे करूं? हालांकि वहां सजदा मकसूद नहीं था, वहां अल्लाह को अपना हुक्म बनाना मकसूद था। मेरी बात मानते हो कि नहीं मानते? अल्लाह को आपकी मेरी नमाजों की जरूरत है, हमारे रोजों की जरूरत है, जकात हम देते हैं, अल्लाह को कोई जरूरत नहीं, हज करते हैं, अल्लाह को तो इसकी कोई जरूरत नहीं। इबादतें जो अल्लाह ने हमारे जिम्मा की हैं, उनका मकसद ये है कि अल्लाह कहते हैं मेरा हुक्म मानो। मैंने कहा नमाज फर्ज है तो अब फर्ज समझ के पढ़ो, रोजा फर्ज है तो रोजा फर्ज समझ के रखो, जकात फर्ज है तो जकात फर्ज समझ के अदा करो, हज फर्ज है तो हज फर्ज समझ के उसको करो। तो ये तो अल्लाह अपना हुक्म मनवाना चाहते हैं। तो शैतान ने फलसफा झाड़ना शुरू कर दिया और दलायल देने शुरू कर दिए, अल्लाह के मुकाबले में खड़ा हो गया और उसने, कुरान कहता है अबा वस्तकबरा वकाना मिनल काफिरी, उसने इनकार किया। अबा का माना इनकार, वस्तकबरा और तकब्बुर किया, अपनी बड़ाई बयान की ना। वकाना मिनल काफिरी, वो था काफिरों में से, इसलिए अंदर एक बात छुपा के बैठा हुआ था, अल्लाह को पता था किसी और को पता नहीं था। वो तो वहां उस्ताजुल मलाइका था, फरिश्तों को पढ़ाता था, उनका उस्ताज था, लेकिन अंदर जो कुफर छुपा था अल्लाह तो जानते हैं ना, वो आलिमुम बिज़ातिस सुदूर है, वो तो सीने के भेद जानते हैं, बाकी तो कोई नहीं जानता। अल्लाह को तो पता था इसने क्या करना है, और उसने फलसफा घड़ा कि जी मैं बुलंद चीज हूं और ये पस्त है, मट्टी पस्त है और मैं बुलंद हूं, इसलिए इनको चाहिए कि मेरे सामने ये सजदा करें, मैं कैसे सजदा करूं इसको? ये तो बिल्कुल गलत बात है, ये मानी नहीं जाती बात। ये शैतानी फलसफा था जिसने मट्टी को मखजूल समझा, पस्त समझा, घटिया समझा। ये शैतानी फलसफा चल नहीं सकता था, क्योंकि मट्टी में आजजी जरूर है, ये मानना पड़ता है कि इसीलिए अल्लाह ने हुक्म दिया कि जमीन पर सजदा करो। और जब मट्टी पे सर लगता है आदमी का तो सबसे ज्यादा आजजी होती है ना उसमें, आजजी जरूर है, ये तो मानने वाली बात है कि इसमें आजजी है। मगर इस मट्टी के खाकी अंसर में, इस एलिमेंट में जो अल्लाह ने कमाल रखा है, वो तो कमाल तो मौजूद है इसमें, शैतान को वो कमाल समझ में नहीं आया, आजजी समझ में आ गई कि यार मट्टी में आजजी है, मखजूल है, नीचे है, पस्ती है इसमें। लेकिन अल्लाह ने जो मट्टी में कमाल रखा है वो कमाल उसे समझ में नहीं आया। अगर वो कमाल उसे समझ में आता तो वो इस किस्म की बातें न करता। हजरत अल्लामा इब्ने कय्यम रहमतुल्लाह अलैह ने, उन्होंने एक किताब लिखी और उस किताब में उन्होंने 15 वजह लिखी है कि आग से मट्टी 15 वजह से अफजल है, 15 बातें लिखी हैं। और मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह जो है, इब्ने कय्यम ने तो यहां तक लिखा कि 15 वजह हैं। मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह चूंकि सूफी आदमी थे, उन्होंने अपने मकतूबात जो उनकी छपे हुए हैं उनमें उन्होंने एक बात बड़ी अजीब लिखी है, वो 15 15 की जरूरत ही नहीं है, ऐसी बात लिख दी उन्होंने। उन्होंने कहा अल्लाह की जाती तजल्लियात को फरिश्ते भी नहीं देख सकते, अल्लाह की जो जाती तजल्लियात हैं उससे फरिश्ते फायदा नहीं उठा सकते, उनमें सलाहियत ही नहीं है। अल्लाह की जाती तजल्लियात से फायदा उठाना सिर्फ इंसान खाकी का काम है, जिसको अल्लाह ने मट्टी से पैदा किया, ये मट्टी में कमाल रखा है, ये मट्टी के एलिमेंट में कमाल है कि वो अल्लाह के जाती तजल्लियात से भी इस्तेफादा कर सकता है। बाकी फरिश्ते नूरी हैं, जन्नात नारी हैं, वो अल्लाह की सिफाती तजल्लियात से फायदा उठा सकते हैं, जाती से नहीं उठा सकते।
तो कमाल किस में हुआ, मट्टी में हुआ ना। नूर भी पीछे रह गया, आग भी पीछे रह गई। ये फलसफा उन्हें समझ ही नहीं आया। ये बड़े सादे अल्फाज में मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह ने बात समझाई कि अल्लाह की जाती तजल्लियात से फायदा उठाने की सलाहियत सिर्फ उस मखलूक में है जिस मखलूक को अल्लाह ने मट्टी से पैदा किया है। वरना फरिश्ते कितनी आला मखलूक है, नूर से पैदा किए गए। अल्लाह की सिफाती तजल्लियात से फायदा उठा सकते हैं, जाती से नहीं। ये सिर्फ खाकी इंसान का कमाल है। और देख लें आमना के लाल हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी आदम की औलाद हैं और मेराज में उन्हें अर्श वरी पे बुला लिया। फर्श अर्श को उठाने वाले जो आठ फरिश्ते खुदा की सारी जमीन में फरिश्तों से अफजल है, सबसे बड़ा दर्जा है उनका, आठ फरिश्ते जिन्होंने अल्लाह का अर्श उठा रखा है, वो भी अल्लाह की जाती सिफात को फायदा नहीं उठा सकते। क्यों? वो भी नूर से बने, नूरी मखलूक में सलाहियत ही नहीं है अल्लाह की जात से इस्तेफादा करें। और अल्लाह के नबी अर्श के ऊपर जाके बैठे जहां कोई फरिश्ता जा ही नहीं सकता। जिब्राइल तो कहता है कि हुजूर वहां तशरीफ ले गए जहां मैं आगे जाता तो मेरे पर जलते थे, सोजम परम, मेरे पर जलते थे, मैं जल जाता, कोयला बन जाता, मैं आगे नहीं जा सका। तो हुजूर ने फरमाया इब्राहिम अजीब दोस्ती है, जमीन से ऊपर आ गया मेरे साथ और अब आगे जाने का वक्त आया तो कहता है अकेले जाओ। उन्होंने कहा या रसूल्लाह दिल तो चाहता है मैं जा नहीं सकता, दिल तो मेरा चाहता है मैं जाऊं आगे, लेकिन मुझे हुक्म नहीं है, मैं जल जाऊंगा आगे। ये सिर्फ कमाल अल्लाह ने मट्टी में रखा है कि आप ऊपर जा सकते हैं, कोई नूरी नारी आगे नहीं जा सकता, उसमें जरूरत ही नहीं, ये मट्टी का कमाल है। तो फिर जो लोग रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अकदस को कहते हैं कि हुजूर नूर हैं बशर नहीं हैं, तो वो हुजूर का मकाम घटाते हैं, बढ़ाते नहीं। अल्लाह ने अफजलियत मट्टी को दी, खाक को, उस एलिमेंट में कमाल रखा है अल्लाह ने, और उसी बुनियाद पर अल्लाह ने अपने महबूब को आसमान पर बुलाया। हुजूर नूर होते तो अल्लाह की जाती तजल्लियात से फायदा नहीं उठा सकते, फिर सिफात से ही काम चलता। लेकिन हुजूर नूर नहीं थे, हुजूर का जो एलिमेंट है, जो उनकी बॉडी है, जो स्ट्रक्चर है, वो अल्लाह ने नूर से नहीं बनाया। हुजूर की सिफात नूर है, जात नूर नहीं है। नूर का माना होता है लाइट, रोशनी। हुजूर की नबुव्वत नूर है, हुजूर के कपड़े नूर हैं, हुजूर के बाल नूर हैं, खूबसूरती नूर है, हुजूर की तालीमात नूर है, हुजूर का कुरान नूर है, अहादीस मुबारका नूर है, ये सारी सिफात है ना। लेकिन हुजूर की जात जो है वो तो अब्दुल्ला के बेटे हैं, आमना के बेटे हैं, अब्दुल मुत्तलिब के पोते हैं, बड़े का नाम अब्द मनाफ था, वो तो उधर से हाशिम की औलाद हैं, वो सारे इंसान हैं, और सब पुश्तों में ऊपर चले जाओ तो आदम है, हुजूर आदम की नस्ल से आए हैं। ये कैसी बात करते हो कि मुझे तो डर लगता है कभी कहते हुए कि यार तुम क्या कहते हो कि इंसानों से गैर इंसान पैदा हुआ, ये कहना चाहते हो हुजूर को नूर कह के। बाप भी अब्दुल्लाह इंसान है, मां आमना भी इंसान है, दो इंसान मिले तो कुछ तीसरी मखलूक पैदा हो गई, तुम क्या कहना चाहते हो, ये तो कहीं गुनाह ना हो जाए, तोहीन ना हो जाए पैगंबर की। ये बड़ा नाजुक मकाम है, ऐसी जुबान इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, ये झूठ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह आपकी जात को अल्लाह ने हजरत आदम की निस्बत से रखा और उसी का फायदा ये हुआ कि अल्लाह ताला की सिफाती तजल्लियात नहीं जाती तजल्लियात से हुजूर फायदा उठा, क्योंकि ये सिर्फ खासियत अल्लाह ने इसी एलिमेंट में रखी है जिसे खाक कहते हैं, मिट्टी कहते हैं, इसका कमाल है। और इसने तो कह दिया था मलून ने, उस वक्त शैतान ने, इसने तो साफ कहा था फबिमा अगवैतनी, अय हाय हाय हाय, तूने मुझे गुमराह ठहरा दिया, अल्लाह को सामने कहा था इसने, ठीक है
अगर तूने मुझे गुमराह ठहरा दिया है, लऊज़य्यनन्ना लहुम फिल अर्द, मैं दुनिया को यकीनन पक्की बात है इन्हें खूबसूरत करके दिखाऊंगा। जैसे तू कहता है ना कि दुनिया बेकार है और मिटने वाली है, खत्म होने वाली है, आखिरत बाकी रहने वाली है, मैं दुनिया इतनी खूबसूरत करके इंसानों को दिखाऊंगा, इंसान समझेंगे बाकी रहने वाली दुनिया है। लऊज़य्यनन्ना लहुम फिल अर्द वलाउग़वियन्नहुम अजमईन, और मैं इन तमाम को गुमराह करूंगा। अजमईन का सीगा जमा, मैं सबको अगवा करूंगा। कोशिश तो पूरी है ना उसकी सबको अगवा करने की, कर नहीं सकेगा लेकिन कोशिश तो उसकी है, उसने अल्लाह के सामने खड़े होकर कसम उठाई है। वलाउग़वियन्नहुम अजमईन, अल्लाहु अकबर। एक मकाम पे तो उसने अजीब बात की, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, कहता है सुम्मा लातियन्नहुम मिन बैन अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम, मैं इनके आगे आऊंगा, इनके पीछे आऊंगा, इनके दाहिने आऊंगा, इनके बाएं आऊंगा, कोई हिस्सा छोड़ूंगा नहीं मैं इनको गुमराह करने का, चारों सिमतें काबू करूंगा मैं इनकी। तो अजीब, सुम्मा लातियन्नहुम कहता है मैं आऊंगा इनके ऊपर, मिन बैन अयदीहिम व मिन खल्फिहिम, आगे पीछे, खल्फ, अयमानिहिम व शमाइलिहिम, दाएं और बाएं, चारों तरफ आऊंगा मैं। बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा कि आगे पीछे से मुराद क्या है, इस पर गौर करना चाहिए कि आगे आने का मतलब है दुनिया, मैं दुनिया से भी इन्हें गुमराह करूंगा, और पीछे का माना है उकबा, आखिरत, मैं आखिरत के काबिल भी नहीं छोड़ूंगा इन्हें, मैं आखिरत के काबिल भी इनको नहीं छोड़ूंगा। अल्लाह, और दाहिनी तरफ और बैनी तरफ, अल्लाहु अकबर। दैनी तरफ से मुराद दीन है और बाई तरफ से मुराद ख्वाहिशात नफ्स है। मैं दीन के मामले में भी इन्हें गुमराह करूंगा, ख्वाहिशात में भी इन्हें, इनके नफ्स की ख्वाहिशात को भी बर्बाद कर दूंगा, दीन भी पूरा नहीं रहेगा, ख्वाहिशात भी इनकी बहुत ज्यादा हो जाएंगी, मैं इनको दुनिया भी तबाह कर दूंगा, आखिरत भी तबाह कर दूंगा। मुफस्सिरीन ने यह कहा है कि इससे आगे पीछे दाएं बाएं का यह माना है, कसम उठाकर उसने कहा कि मैं छोड़ूंगा नहीं इनको। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में यह सारी चीजें क्यों बयान की, सूरह फातिर में बयान कर दिया, तूर में बयान कर दिया, सूरह यासीन में बयान कर दिया, मुख्तलिफ मकामात पर यह बयान क्यों किया अल्लाह ने, बकरा में बयान किया, आराफ में बयान किया, सारी सूरतों में शैतान के ये वाकयात बयान क्यों किए अल्लाह रब्बुल आलमीन, सिर्फ ये बताने के लिए कि हजरत इंसान तुझे बता रहा हूं कि शैतान तेरा अजली दुश्मन है, इसको पहचान, इसके जमेलों में ना, इसके चक्करों में ना। एक सीधी सादी सी मिसाल, अवामी मिसाल ले ले, अगर एक आदमी आपके वालिद साहब का इतना दुश्मन हो, किसी आदमी के, मेरे आपके किसी की भी वालिद का इतना दुश्मन हो कि वो भरे मजमे में उनके साथ ऐसी दुश्मनी करे कि उनके कपड़े उतार के उन्हें नंगा कर दे, तो फिर कुछ जमाने के बाद जिस वालिद को उसने नंगा किया था उसका बेटा उससे दोस्ती लगाएगा, ये सोचे आप, लगाएगा कभी नहीं, अगर लगाएगा तो वो हलाली नहीं है फिर, कि अपने बाप पर भी गैरत नहीं आई उसको। अब सोचना ये है कि इस शैतान ने जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम के साथ धोखा करके उनके जन्नत के कपड़े उतरवा के उन्हें नंगा किया, वो जन्नत के दरख्तों के पत्ते तोड़ तोड़ के अपनी शर्म की जगह छुपाते रहे, और फिर अल्लाह ने उन्हें उस जन्नत से निकाल के जमीन पे उतारा,
कि तुम अभी जन्नत के काबिल नहीं हो, जाओ जमीन पे। जब जन्नत के काबिल जमीन पे रह के बन जाओगे, मैं तुम्हें फिर जन्नत ले आऊंगा। तुमने जो हरकत की है, तुमसे करवाई है शैतान ने, उसका इलाज ये है कि अब जमीन पे जाओ। वो जमीन पे उतारा गया। आज उसी आदम की औलाद, जिनके बाप के शैतान ने कपड़े उतरवाए थे, उसी आदम की औलाद की शैतान से दोस्ती। बाप के कपड़े उतार रहा, बेटा दोस्ती लगा रहा है। आप गौर फिक्र करें इस मसले पर, सोचें कि कुरान हमें क्यों दावत देता है कि शैतान तुम्हारा अजली दुश्मन है, इससे बच के रहो, इससे बच के रहो, इससे बच के रहो। ये कुरान को क्या जरूरत पड़ी थी ये सारी कहानियां बयान करने की, जो उधर आसमानों पे हुई थी, जन्नत में हुई थी, अभी मखलूक बनी नहीं थी, जो कुछ हुआ था कुरान बार बार उसको बयान कर रहा है, ये इंसानों को बताने के लिए कि शैतान तुम्हारा अजली दुश्मन है, उससे अपने आप को बचा के रखो, वगरना बहुत मुश्किल हो जाएगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह यासीन में फरमाया, अलम आहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला ताबुदु शैतान, अल्लाहु अकबर, इन्नहु लकुम अदुवुम मुबीन, कि क्या हमने तुमसे वादा नहीं लिया था, या बनी आदम, ए आदम के बेटो, अल्लाह ताबुदु शैतान, के तुमने शैतान की इबादत नहीं करनी, क्या हमने तुमसे वादा नहीं लिया था, इन्नहु लकुम अदुवुम मुबीन, हमने तुम्हें नहीं बताया था कि बेशक ये तुम्हारा खुला दुश्मन है। ये सूरह यासीन आप पढ़ते होंगे, उसमें आयत मौजूद है। इसी तरह अगर आप सूरह यासीन के बाद सूरह फातिर का मुताला करें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, इन शैतान लकुम अदुवुन फत्तखिजूहु अदुवा, बेशक शैतान तुम्हारा दुश्मन है, फत्तखिजूहु अदुवा, और तुम भी उसे दुश्मन समझो। ये नहीं कि वो तुम्हारा दुश्मन है तुम उसे दोस्त समझते हो, नहीं, तुम भी समझो कि वो तुम्हारा दुश्मन है, इस बात पे आ जाओ, इसलिए कि वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। और दुश्मन भी ऐसा है, अल्लाह का एक अजीब निजाम है, दुश्मन ऐसा है कि जो तुम्हें नजर भी नहीं आता, जो दुश्मन नजर आता है आदमी उसका इलाज कर लेता है, तो दुश्मन नजर ही नहीं आता उसका इलाज कैसे करें। हम उसको नजर आते हैं, हमें वो नजर नहीं आता, उसका इलाज आदमी कैसे करे। शरीयत ने उसका एक जाब्ता बताया है कि तुम्हारा दुश्मन तुम्हें नजर नहीं आता, तुम उसे नजर आते हो, तुम ऐसी जात की पनाह ले लो जो जात तुम्हारे दुश्मन को नजर नहीं आती और उस जात को तुम्हारा दुश्मन नजर आता है, वो अल्लाह की जात है। शैतान अल्लाह को नहीं देख सकता, अल्लाह शैतान को देख रहा है। हम शैतान को नहीं देख सकते, शैतान हमें देख रहा है। तो कहते हैं तुम्हारा दुश्मन ऐसा है कि तुम उसे नहीं देख सकते और तुम्हें वो देख रहा है, उससे बचना चाहते हो, ऐसी जात के साथ जुड़ जाओ जो तुम्हारे, वो जात तुम्हारे दुश्मन को देख सकती है, तुम्हारा दुश्मन उस जात को नहीं देख सकता, उसकी पनाह में आ जाओगे तो तुम महफूज हो जाओगे, वरना और दुनिया में कोई जाए पनाह नहीं है कि तुम कहो कि हम बच जाएंगे। और इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तो फरमाते हैं, मिन हैसु ला तरौनहु, तुम तो उसको नहीं देख सकते, वो तुम्हें देख लेता है। और उसका इलाज कुरान ने बताया कि क्या करो, तअव्वुज़ पढ़ो, औऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, उस अल्लाह की पनाह में आओ शैतान मर्दूद से, कि जो अल्लाह शैतान को देख सकता है, शैतान अल्लाह को नहीं देख सकता, वो तुम्हारा दुश्मन है, तुम उसे नहीं देख सकते, वो तुम्हें देख सकता है, उससे बचना है तो उसकी पनाह में चले जाओ, इसके अलावा कोई इलाज शैतान का नहीं है। इसलिए कहते हैं जिस आदमी को वसवसे आते हो ना, ख्यालात आते हैं उल्टे सीधे, और वो सोचता रहता है, कभी क्या सोचता है, कभी क्या सोचता है, वसवसे आते हैं उसे, क्योंकि अल्लाह ताला ने तो गैब का पर्दा रख दिया है, शैतान हमें देखता है हम नहीं देख सकते, तो गैब का पर्दा है। तो कहते हैं जिसको बहुत ज्यादा वसवसे आते हो ना, उसका इलाज उलमा ने ये बताया कि वो 24 घंटों में 100 मरतबा औऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया करें,
یہ وسوسوں کا علاج ہے, کیونکہ وسوسے ڈالنے والا شیطان تمہارا دشمن تمہیں نظر نہیں آتا. تو اس اللہ کی پناہ میں آ جاؤ جن کو تمہارا دشمن نظر آتا ہے, تو اللہ تمہیں اس شیطان کے وسوسوں سے بچا دے. یہ علماء نے اس کا علاج بتایا ہے کہ 100 مرتبہ تم اس کو پڑھ لیا کرو اور اللہ رب العالمین تمہیں اور تمہاری اس سے حفاظت فرمائیں. ورنہ انسان تو عجیب ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں اعتکاف بیٹھے ہوئے تھے, اعتکاف کے دوران حضور کی بیوی حضرت صفیہ بن حی وہ حضور سے ملنے آ گئی, کوئی کام تھا, حضور سے کوئی بات بات کی اور وہ جانے لگی تو حضور مسجد کے اندر ہی آخر تک اس کو چھوڑنے آئے کہ جاؤ گلی تک, مسجد یہاں ختم ہو رہی تھی کیوں اعتکاف والا مسجد سے باہر تو نہیں نکل سکتا, تو حضور اس کو چھوڑنے آئے. جب حضور چھوڑنے آئے تو 2 آدمی گلی سے جا رہے تھے, ان آدمیوں نے حضور کو دیکھا اور ایک محترمہ کو دیکھا تو وہ تیز تیز چلنے لگے. حضور نے فرمایا بھائی کون ہو, رک جاؤ. وہ رک گئے تو کہنے لگے یا رسول اللہ ہم فلاں فلاں ہیں, نام بتا دیا اپنا. تو کہا کہ یہ میرے ساتھ میری بیوی صفیہ ہے, میں اعتکاف میں ہوں, یہ میری بیوی صفیہ ہے اور اس کا کچھ کام تھا, میرے پاس آئی تھی, واپس جا رہی ہے. تو کہا یا رسول اللہ ہمارے تو ذہن و فکر میں آپ کے متعلق کوئی بات نہیں آ سکتی, آپ ہمیں کیوں بتا رہے ہیں؟ فرمایا شیطان انسان کے اندر ایسے چلتا ہے جیسے انسان کی رگوں میں خون چلتا ہے, کمجر دم. ان الانسان ان الشیطان یجری, ایسے چلتا ہے شیطان انسان میں کمجر دم جیسے خون چلتا ہے انسان کی رگوں میں. تو میں اس لیے تمہیں بتا رہا ہوں کہ یہ میری بیوی ہے, تمہارے خیال میں یہ نہ آ جائے کہ حضور مسجد میں اکیلے ہیں اور حضور کے پاس رات کے وقت یہ عورت کون ہے, کیوں آئی, کیا مقصد تھا. تو میں اس شیطانی وسوسے کو ختم کرنے کے لیے تمہیں بتا رہا ہوں. پیغمبر نے اپنی صفائی دے دی کہ دیکھو, انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ کے بارے میں تو ہم سوچ بھی نہیں, کافر ہو جائیں گے سوچیں گے تو. فرمایا ٹھیک ہے, لیکن میرا کام تھا وضاحت کرنا, یہ پوری امت کو قیامت تک کے لیے سبق دیا کہ مقام شبہ پیدا ہو جائے تو شبہ کو دور کیا کرو, ورنہ وہ شبہ بڑھتے بڑھتے عذاب بن جاتا ہے. یا شبہ پیدا ہو سکتا تھا, شیطان پتہ نہیں کیا کیا وسوسے ڈالتا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل صاف کر دیا, فرمایا کہ نہیں, یہ حضرت صفیہ جو ہیں یہ میری بیوی ہیں اور میری بیوی جو ہے وہ میرے پاس کام سے آئی تھی اور واپس جا رہی ہے اور میں اعتکاف میں ہوں, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں, یہ میری بیوی ہے, تمہیں میں نے اس لیے پوچھا تم کون ہو کہ میں تمہیں بھی پہچان لوں کہ تم کون ہو, تاکہ کسی قسم کا کوئی شک نہ رہے. اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اپنی ذات کے لیے بھی اتنا صاف اور شفاف تھا, اس کی شریعت میں ہم گھپلے کرتے ہیں, اتنے بڑے بڑے گھپلے کرتے ہیں ہم, اور مجھے شرم آتی ہے کہ بعض پڑھے لکھے لوگ اپنے آپ کو علماء کہلانے والے اور سکالر کہلانے والے, اتنے بڑے بڑے لوگ ایسے گھپلے کرتے ہیں کہ آدمی کو حیا آتی ہے. اب مولانا مودودی اتنے بڑے سکالر تھے, ان کا بیٹا فاروق حیدر مودودی جس نے آسما جہانگیر کا جنازہ پڑھایا, جنازے کی پہلی صف میں عورتیں کھڑی ہیں مردوں کے شانہ بشانہ, تو کہتا ہے میں نے ٹھیک کیا اور آئندہ بھی کروں گا, مجھے کسی مولوی وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے کہ مجھے فتوے بتائے, میں سب کچھ خود سمجھتا ہوں. حالانکہ یہ اتنا بڑا بلیک میلر ہے یہ جو فاروق حیدر مودودی ہے, میں اس کو جانتا ہوں, اس کی پریس ہے لاہور میں اور اس کے پریس کے ساتھ دوسرا پریس جس کا تھا وہ آج کل برمنگھم میں ٹیکسی ڈرائیور ہے, میرا دوست ہے سلیم, اس کا نام ہے, لاہور کا ہے اور یہیں رہتا ہے برمنگھم میں, دن کو کھانا بھی اکٹھے ہی کھاتے تھے, جو آمنے سامنے پریس تھا جو دوستی تھی. تو یہ اتنا بڑا بلیک میلر ہے کہ یہ ایک زمانے میں ربوا چلا گیا قادیانیوں کے شہر میں اور وہاں سے اپنے والد کو جواب بھیجا, کہا کہ مجھے اتنے پیسے چاہیے دے دو ورنہ کل کے اخباروں میں چھپے گا کہ مودودی کا بیٹا ربوے میں ہے.
तो तू बदनाम हो जाएगा कि मैं कादियानी हूं। तो बाप ने पैसे दे के जान छुड़ा के बेटे को बुलाया कि कल छपी ना जाए। जो इतना बड़ा ब्लैकमेलर हो, अपने बाप को भी ब्लैक करता हो, ब्लैकमेल करता हो, उसके बारे में क्या वो करेंगे। अब वो कह रहा है जी कि मैं इस्लाम का स्कॉलर हूं और मैं समझता हूं मैंने ठीक किया। ओ भाई, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जितने जनाजे मस्जिद से बाहर पड़े गए, एक औरत भी आप साबित नहीं कर सकते। हुजूर के जमाने में औरतें नहीं थी। जो जनाजे मस्जिद में पड़े गए उनकी पिछली सफों में औरतें होती थी, अगली सफों में मर्द, पीछे औरतें। जो जनाजे मस्जिद के अलावा बाहर पड़े गए वहां कभी औरतें शरीक नहीं हुई। इसीलिए आइम्मा अरबा का इख्तिलाफ है। तीन इमाम कहते हैं कि औरतें मर्दों के पीछे सफ में शरीक हो सकती हैं। इमाम अबू हनीफा कहते हैं कि औरतों को नहीं जनाजे में शरीक होना चाहिए। क्यों? अबू हनीफा के यहां मस्जिद से बाहर जनाजा पढ़ना अफजल है, और उन तीनों के यहां मस्जिद में पढ़े बाहर पढ़े बराबर है। अबू हनीफा कहते हैं कि क्योंकि मैयत है, इसको अल्लाह के रसूल ने मजबूरी में मस्जिद में पढ़ा है, बारिश आ गई, तूफान आ गया, मौसम अच्छा नहीं है, पढ़ा है मस्जिद में, या जगह नहीं है। जिस तरह अब काबतुल्ला में जगह इतनी कहां है कि बाहर लोग आए, इतने लाख आदमी किधर है, मैदान ही नहीं है मक्के में कोई या मदीने में, तो मजबूरी है। लेकिन रसूलुल्लाह के जमाने में ये मजबूरी नहीं थी। हुजूर बिल्कुल, जहां आजकल मदीना में मस्जिद खत्म होती है तो एक पत्थर की मस्जिद बनी हुई है, पत्थर की गुंबद है छोटे छोटे उसके, और उसका नाम है मस्जिद गमामा। रोड क्रॉस करो गमामा से तो सामने तुर्कियों का होटल है, और होटल के बैक साइड में खजूर मार्केट है जहां से लोग खजूरें खरीदते हैं मदीना में, उसका नाम है सूक उत्तमर। ये जो मस्जिद बनी हुई है ना, ये हुजूर के जमाने में मैदान होता था, और इस मैदान में हुजूर जनाजे की नमाज पढ़ते थे। बारिश ना हो तो बारिश अल्लाह से मांगने के लिए उसे कहते हैं सलाते इस्तिस्का, पानी तलब करने की नमाज, वो पढ़ते थे। और दोनों ईद की नमाजें यहां पढ़ाते थे। हुजूर तो ईद की नमाज पढ़ने के लिए भी मस्जिद से बाहर निकलते थे, जनाजे के लिए भी, इस्तिस्का के लिए भी, और कभी हुजूर ने जवाज बताने के लिए मस्जिद में भी जनाजे पढ़ाए। इसलिए अइम्मा अरबा के यहां तीनों के यहां उस पर अमल है, अबू हनीफा के यहां इस पे अमल है, अबू हनीफा के यहां भी मस्जिद में जनाजा हो जाता है, अफजल ये एक बार पढ़ा जाए। तो ये कितना बड़ा धोखा है, हम उस पे बात ही नहीं करते कि वो क्या थी और क्या नहीं थी। इसको छोड़ दो, मर गई छोड़ो, जो मर जाए उसे छोड़ दो बस। लेकिन ये बात तो है ना कि तुम मजहब को तो ना बिगाड़ो ना यार, कम अज कम बोलो गलती हो गई। पहली कहता है मेरी पहली सफों में कोई औरतें नहीं थी, अगलों ने फिर वीडियो दिखाई तो बिल्कुल इमाम साहब के पीछे औरतें खड़ी हैं। उन्होंने अगलों ने दायरे लगाकर वीडियो दिखाई कि ये कौन खड़ी है, तुम कहते हो औरतें नहीं थी। कहता मैंने इनसे कहा था पीछे चली जाओ, ये नहीं गई, मैं समझा चली गई थी। और मिक्स थी औरतें, बिल्कुल मर्दों के साथ मिक्स खड़ी हुई थी, हर सफ में औरतें थी, मिक्स जनाजा पढ़ाया उसने। तो ये दीन को मजाक नहीं बनाना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन भी फरमाते हैं कि शैतान आले ईमान को वरगलाता है, धोखा देता है। कैसे? ये काम कर लो बड़ा अच्छा काम है, ये काम कर लो इससे तुम्हें बड़ा फायदा हो जाएगा, ये काम करोगे तो इससे तुम्हारी मोहब्बत में इजाफा होगा, बड़े महबूब नबी के बन जाओगे, और ये काम करोगे तो फलाने इमाम के साथ तुम्हारा बड़ा कुर्ब हासिल हो जाएगा और तुम्हें इतना फायदा होगा, नहीं करोगे तो इतना नुकसान होगा। ये सारे शैतानी वसवसे हैं, शैतानी चक्कर है, और वो ऐसे ऐसे करके हमसे गैरुल्लाह के नाम पे न्याजें दिलवाता है। मन्नत और न्याज हम देते हैं, जकात देते हुए हम इतना एहतमाम नहीं करते, सदका देते हुए हम इतना एहतमाम नहीं करते जितना हम ग्यारहवीं शरीफ का एहतमाम करते हैं। ये तो न्याज है गैरुल्लाह की। अब्दुल कादिर जिलानी खुदा तो नहीं है ना, गैर है, गैरुल्लाह अल्लाह के गैर है, अल्लाह तो नहीं है। तो गैरुल्लाह की न्याज का एहतमाम ज्यादा है, जकात फर्ज है उसका एहतमाम नहीं है। या किसी को ये क्या है
ये बिल्कुल याद रखें, ये शिर्क फैली है, शिर्क का काम है, शिर्क का फेल, इसे फैली शिर्क कहते हैं। एक होता है एतिकादी शिर्क, अकीदे का शिर्क, ये फेल का शिर्क है। एतिकाद का शिर्क क्या है कि फला फला जो हस्तियां हैं वो नफा दे सकती हैं और वो नुकसान भी दे सकती हैं, ये एतिकादी शिर्क है, अकीदे का शिर्क है। बिलीव जिन चीजों को आप करते हैं उसमें शिर्क की मिलावट है। नफा और नुकसान अल्लाह के कब्जा कुदरत में है, और इबादत जिसे समझते हैं वो चाहे जिस शक्ल की भी हो वो सिर्फ अल्लाह के लिए होगी, गैर अल्लाह के लिए इबादत नहीं हो सकती। जिसे इबादत समझते हैं, इबादत वही काम होता है जिस पर सवाब मिले, और जिस पर सवाब मिलता है वो अल्लाह के लिए होती है। नमाज हो, रोजा हो, हज हो, जक़ात हो, सदका हो, खैरात हो, कुछ भी हो, नजर हो, न्याज हो, मन्नत हो, कुछ भी हो, वो अल्लाह के लिए हो गए। मन नजर लिगैरिल्लाह फकत अशरक, जिसने गैरुल्लाह के नाम की नजर मानी वो पक्का मुशरिक हो गया। इतनी खतरनाक बात है। दोबारा शैतान तो इन्हीं बुनियादों पर बरगलाता है आदमी को कि तुम ऐसे कर लो, वो हमारे अकीदों में शिर्क मिलावट करता है ताकि इंसान से कोई ना कोई शिर्क या फेल होता रहे, अकीदा शिर्क बन जाए, उसका एतिकाद उसका खराब हो जाए। ये शैतान का काम है और ये उसका फलसफा है कि वो इस धोखे के साथ इंसान को वरगलाता है कि तुम ऐसे करो। मसलन आप मेडिकल वालों से पूछें, यूनानी हुकमा से पूछें, होम्योपैथिक वालों से पूछें, यही तीन लोग हैं जो इंसानी बॉडी के लिए इलाज करते हैं ना दुनिया में। एक मेडिकल साइंस वाले हैं और एक यूनानी तिब वाले हैं और एक होम्योपैथिक वाले हैं, एलोपैथिक, होम्योपैथिक और यूनानी। इन तीनों से आप पूछें कि जो इंसान की बॉडी से पेशाब निकलता है ये हाजमे का फुजला होता है। इंसान की एक चीज हजम हो गई वो खून बनेगा और उसका जो बेकार चीज है वो पेशाब बन के निकलेगा, फुजला है, हाजमे का फुजला है। लेकिन शैतान का धोखा इतना खतरनाक है कि शैतान ने इंसान को ये फलसफा सिखाया कि ये आबे हयात है, और आम आदमी नहीं, हिंदुस्तान का वजीर आजम रोजाना एक गिलास शराब पीता, पेशाब पीता था गाय का सुबह उठ के। मेडिकल साइंस भी उसके खिलाफ है, यूनानी तिब भी उसके खिलाफ है, होम्योपैथिक वाले भी खिलाफ है, लेकिन शैतान ने उसको फलसफा सिखा दिया कि ये गाय का पेशाब पियोगे तो एक गिलास सुबह एक गिलास शाम तुम मरोगे नहीं। क्या वो मरा नहीं? उसका नाम था मुरार जी डीसाई, रोजाना एक गिलास सुबह पीता था एक शाम पीता था कि मैं आबे हयात पीता हूं, गाय का पेशाब है और मैं कभी मरूंगा नहीं, पेशाब भी पीता रहा मर भी गया। तो ये तो हालत है। ये फलसफा शैतानी फलसफा है जो सिखाता है। जिस तरह आप देखें कि हिंदुस्तान में जो बादशाह था, क्या नाम था, अकबर, अकबर बादशाह जो गुजरा है मुगलिया खानदान का, अकबर सफर में पैदा हुआ था। 12-13 साल तक वो बड़े चक्करों में थे और वो तालीम हासिल नहीं कर सका। जब तालीम हासिल नहीं कर सका तो बादशाहत तो मिल गई उसको, लेकिन था अनपढ़ जाहिल आदमी, तालीम उसके पास नहीं थी। उसको तीन मौलवी बिगड़े हुए मिल गए, एक बाप और दो बेटे, उसी बाप के बेटे, तीन, एक घर के तीन बिगड़े हुए मौलवी मिल गए और वो उसके एडवाइजर बन गए अकबर के, अबुल फजल और फैजी और इनका बाप, ये तीन आदमी उनको मिल गए और ये तीनों उसके मुशीर हुए। और अबुल फजल और फैजी के वालिद का नाम था मुल्ला मुबारक। ये तीन बंदे उसके मुशीर बन गए और ऐसे गलत मशवरे दिए उसको कि वो अपने आप को खुदा और रसूल समझने लगा। उसने दीन इलाही, अल्लाह के और रसूल के दीन के मुकाबले में एक नया दीन घड़ा, दीन इलाही बनाया उसने, जिसमें उसने मिक्स किया है हिंदू मजहब को और इस्लाम को, मिक्सचर बनाया उसने। हिंदू औरतों से निकाह हराम है मुसलमान का, उसने अपने खुद निकाह किया हिंदू औरतों से, तो ये मिक्सचर बनाया उसने दीन का। ये शैतान ने सिखाया ना उसको ये फलसफा। और फिर उन्होंने उस जमाने में एक बात घड़ी, बादशाह ने दाढ़ी साफ की तो
रियाया ने भी साफ करनी शुरू कर दी उस जमाने की। उस दौर से पहले तो हिंदू भी दाढ़ी रखते थे, अबू जाल की दाढ़ी थी यार, अबू लाब की दाढ़ी थी, उतबा की दाढ़ी थी, शैबा की दाढ़ी थी, वो मुशरिकीन मक्का की भी दाढ़ियां थी सबकी। वो समझते थे कि दाढ़ी इस्लाम नहीं, वो समझते थे कि ये एक मर्द के लिए दाढ़ी है, औरत की नहीं होती, वो मर्द की होती, इसलिए रखते थे वो। तो अकबरी दीन में बादशाह ने जब साफ की तो रया ने साफ कर दी, और फिर शैतान ने फलसफा सिखाया कि ये जो दाढ़ी है ये अंदर के कुछ मादे हैं जिनको जज़ब कर लेती है, और दाढ़ी मुंडवा दो वो मादे अंदर रहते हैं तो इंसान ताकतवर होता है मर्दमी के लिहाज से, और दाढ़ी रखो तो मर्दमी की कुव्वत को ये बाल जज़ब कर लेते हैं और इंसान कमजोर पड़ जाता है। ये फलसफा बिल्कुल एलोपैथक के भी खिलाफ है, मेडिकल साइंस के भी खिलाफ है, यूनानी तिब के भी खिलाफ है, लेकिन शैतान ने सिखाया और वो कौम सीख गई, उन्होंने शुरू कर दी और वो मानते रहे। ये दीन इलाही का फलसफा था। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में सहाबा कहते थे, और एक बाज़ कहते हैं ये मकबूला है, बाज़ कहते हैं रवायत भी है, और हदीस की रवायत है, हदीस नहीं है तो किसी सहाबी का मकबूला होगा, या मरफू रवायत नहीं है तो उनका कौल होगा, अन्नास वला दीन मुलूक हैं, कि लोग जो हैं वो अपने बादशाहों के दीन पे होते हैं। मुझे याद है कि जब हम कराची में थे तो जनरल ज़िया की हुकूमत आई तो उसने थोड़ा सा फ़रोग दिया क्रिकेट को, तो कराची के गलियों में भी लोग क्रिकेट खेलने लग गए, पहले नहीं खेलते थे, गलियों में भी क्रिकेट शुरू हो गए, क्योंकि बादशाह जो काम चाहते हैं वो रियाया करती है। जनरल ज़िया ने एक दफ़ा कहा कि मैं जी अपने घर से अपने ऑफिस तक इस्लामाबाद में साइकिल पर जाया करूँ, हालांकि ये लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाली बात थी, इसलिए कि वो कार से जाता था तो खर्चा कम होता था, साइकिल से जाए तो खर्चा ज़्यादा होता था, सिक्योरिटी ज़्यादा लगानी पड़ती, लोगों को उल्लू बनाया उन्होंने कि जी हम साइकिल पे जाया करेंगे। उसने कहा वो अच्छा है, वर्जिश होगी, सिक्योरिटी तो है ही है, डबल सिक्योरिटी लगानी पड़ती थी और साइकिल पे जा रहा है जी जनरल साहब अपने ऑफिस में, और ये लोगों को उल्लू बनाया और उस पर खर्चा ज़्यादा किया, और लोगों ने जनाब साइकिल खरीदनी शुरू कर दी, तो जनरल साहब साइकिल चलाते हम क्यों ना चलाएं। अन्नास वाला दीन मुलूक हैं, जैसे बादशाह होते हैं रिया वैसे बन जाती है, ये पक्की बात है। तो इसलिए शैतान ऐसे फलसफे उनको सिखाता रहा कि बाबा ऐसी बात करो, ऐसा फलसफा बताओ जिस तरह शैतान का अपना फलसफा था कि जी मट्टी नीचे को जाती है और आग ऊपर को जाती है, और शैतान ने कस्में उठा उठाकर अल्लाह के दरबार में कस्में उठा उठाकर, कुरान तो बता रहा है, देखें रब्बुल आलमीन फरमाते हैं وقال لا تتخذن من عبادك نصيبا مفروضا, जिसने यूं कहा था कि मैं जरूर तेरे बंदों से अपना एक हिस्सा मुकर्ररा लूंगा, बंदों से हिस्सा लूंगा, तो चार पांच बंदे हैं तो चार काफिर हैं एक मुसलमान है, फिर जो मुसलमान हैं उनमें भी उसने दराड़े डाल के उनको मुशरिक बनाने की पूरी कोशिश कर रखी है। 5.25 अरब इंसान है दुनिया में, 4 अरब तो काफिर हैं मुख्तलिफ नामों से, जो 1.25 अरब मुसलमान कहलाते हैं उनमें फिर देख लें कि कौन गैरुल्लाह की कितनी मदद करता है, गैरुल्लाह की कितनी इबादत करता है, अकीदे कितने खराब हैं, आमाल किनके खराब हैं, और शैतान उनको मुजय्यन आमाल करके बताता है कि जनाब तुम तो पक्के सच्चे मुसलमान हो, गलत काम करवाता है उनसे। और ये कुरान जो बताता है वो देखें, ये तो उसने कह दिया कि मैं तुमसे एक हिस्सा लूंगा, और हिस्सा ऐसे भी और हिस्सा फिर इबादत में भी, कैसे? 8वें पारे का अगर आप मुताला करें सूरह आराफ में, तो वहां रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि मुशरिक का अजीब मिजाज है, जब खेती निकालता है खेत से तो खेती निकाल के उसके हिस्से करता है, कहता है ये अल्लाह के लिए और ये मेरे बाबा जी के लिए, बुत के लिए या किसी बुजुर्ग के लिए, और अल्लाह का हिस्सा बाबा जी के हिस्से में मिल जाए तो कहता है कोई बात नहीं, बाबा जी का हिस्सा अल्लाह के हिस्से में मिले तो कहता है गुनाह हो गया। वहाजा लिल्लाह वहाजा लिशुरकाइना, कुरान कहता है ये अल्लाह के लिए, ये अल्लाह के शरीकों के लिए,
तो ये शैतान ने ऐसा बनाया नहीं बनाया, शैतान ने कहा मैं खुदा की अल्लाह तेरी कसम उठा के कहता हूं कि मैं तेरी मखलूक में से एक हिस्सा लूं, मैं छोड़ूंगा नहीं उन्हें, अपना मुकर्रर हिस्सा इताअत का जो है मैं ताबेदारी उनसे करवाऊंगा। कोशिश तो क्या थी उसकी, अजमाइन लाउवियन्नहुम अजमाइन, मैं तेरी सारी मखलूक को अगवा करूंगा। सारी को तो कर नहीं सकता, इरादा उसका सारी का था, सारी को तो कर नहीं सका। तो अल्लाह फरमाते हैं आगे देखें वो क्या कह रहा है, वला उदिल्लन्नहुम, मैं उन्हें गुमराह करूंगा, जरूर बजरूर मैं उन्हें गुमराह करूंगा। गुमराह कैसे करता है, अकीदों में भी गुमराह करता है, आमाल में भी गुमराह करता है, बुरे अमल करा के उसमें भी गुमराह कर रहा है, बुरे अकीदे मनवा के एतकादी तौर पर भी गुमराह कर रहा है। वला उमन्नियन्नहुम, और मैं उनको ख्वाहिशें दिलाऊंगा, उम्मीदें दिलाऊंगा कि ये काम करोगे बस इस दरवाजे से गुजर गए तो तुम जन्नती बन गए। साल में एक दफा दरवाजा खोलते हैं सिंध में, कहते हैं बस इस दरवाजे में जो गुजर गया जन्नत में चला गया। 3-4 लाख लोग अगर गुजर गए तो पूरा पाकिस्तान यार पड़ा है, 10-15 करोड़ वो गरीब सारे जहन्नुम में जाएंगे और यही जन्नत में जाएंगे, दरवाजे में गुजरे। क्या बेवकूफी की बात है, काबतुल्लाह के अंदर जाने से तो जन्नती नहीं बनता बाबा, और बाबा फरीद के मजार पे जाके दरवाजे से गुजर के जन्नती बन जाता है। कुछ सोचो तो सही, अल्लाह के मुकाबले में तुमने वो दरवाजा बनाया है। तो शैतान ने कहा था मैं उन्हें उम्मीदें दिलाऊंगा, वला आमुरन्नहुम, मैं उन्हें हुक्म दूंगा, तालीम दूंगा, किसकी, फला युबत्तिकुन आजान अल अनआम, कि वो अपने जानवरों के कान काटेंगे। ये अरब में होता था कि जानवर का कान काट देते थे और उसको किसी बुत के नाम पे छोड़ देते थे, कहते अब ये जहां खाए इसको मना नहीं करना, ये फलां बुत का है, ये लात का है, ये मनात का है, ये हुबल का है, बुतों के नाम पे छोड़ देते कान काट के। तो कुरान कहता है कि उसने कहा था मैं इन्हें वो तालीम दूंगा कि ये अपने चाव पायों के कान काटेंगे, फला युबत्तिकुन आजान अल अनआम, जानवरों के आजान कान काटेंगे, वला आमुरन्नहुम, और मैं इनको तालीम दूंगा, फला युगय्यिरुन खल्कल्लाह, अल्लाह की मखलूक को तब्दील करेंगे, अल्लाह की मखलूक को तब्दील करेंगे। क्या मतलब, ये जो बाजू पे लिखवाते हैं खाल काट के, बदन पे लिखवाते हैं, चेहरों पे लिखवाते हैं, वो काट के इसको उसके अंदर रंग भरते हैं, फिर वो खत्म भी नहीं होता, वो तकरीबन कई महीने का कोर्स उसको खत्म करने के लिए, और बड़े पैसे खर्च होते हैं उसको साफ करने के लिए। बनाना आसान है और मिटाना मुश्किल है उसका। तो फरमाया ये शैतान ने सिखाया है, शैतान ने, कुरान कहता है उसने वादा किया था, फला युगय्यिरुन खल्कल्लाह, अल्लाह तेरी जो मखलूक बनाई हुई होगी मैं उसको बिगाड़ने का उन्हें तालीम दूंगा कि बिगाड़ो इसको, खुदा की मखलूक को बिगाड़ो, खुदा की खल्क को बिगाड़ो। मैं कहूंगा कि जनाब औरतें ये अपने भुएं पतले करें, ये मोटी हैं, इनको और जरा डिजाइन बनाएं, बाल काटें, ये सब मखलूक को बिगाड़ने वाली बातें, ये जो कुछ होता है ये सब मखलूक को बिगाड़ने वाली बातें। फला युगय्यिरुन खल्कल्लाह, आगे अल्लाह फरमाते हैं वमन यत्तखिज़ शैतान वलिया, जो शख्स अल्लाह को छोड़कर शैतान को दोस्त बनाए, जो शख्स खुदा ताला को छोड़कर शैतान को अपना दोस्त और रफीक बनाएगा, क्योंकि वमन यत्तखिज़ शैतान वलिया मिन दूनिल्लाह, अल्लाह को छोड़कर वली बनाया उसने शैतान को दोस्त, वली का माना दोस्त होता है, फकद खसर खुसरान मुबीना, वो सही नुकसान में जा पड़ा, खुले नुकसान। शैतान ने कहा याइदुहुम, शैतान उन लोगों से वादे करता है, अल्लाह कहते हैं शैतान उन लोगों से वादे करता है, वो युमन्नीम, और उन्हें उम्मीदें दिलाता है, वमा याइदुहुम शैतान, और शैतान उनसे नहीं वादा करता, इल्ला गुरूरा मगर छूटे। कयामत के दिन जब लोग जहन्नुम में जाएंगे तो शैतान से कहेंगे कि भाई
उधर तो तूने हमें बड़े सबज बाग दिखलाए थे, आज तू भी जहन्नम की तरफ जा रहा है, हम भी जा रहे हैं, आज तो तेरा काम था हमें बचाना। वो कहेगा मैंने तुम्हें कब कहा था, मैंने तो बात की थी, न मानते जाओ दफा हो जाओ। कुरान कहता है कि शैतान उन्हें कहेगा, धुतकारेगा उन्हें कि जाओ दफा हो जाओ, मैंने तुम्हें थोड़ा कहा था, मैंने तो एक बात की, मान ले, मान लिया तो मान लिया, ना मानते तो मैं क्या कर सकता था, क्यों मानी तुमने मेरी बात। तो वहां इंसान कहेगा हाय अफसोस कि मैं इसकी मान के बर्बाद और तबाह हो गया। तो अल्लाह फरमाते हैं वमा यज़िदुहुम शैतानु इल्ला गुरूरा, शैतान उनसे सिर्फ झूठे वादे करता है। उलाइका मावाहुम जहन्नम, ऐसे लोगों का ठिकाना दोजख है, जहन्नम है। वला यजिदून अनहा महीसा, और इससे बचने की जगह नहीं पाएंगे, जहन्नम में बच नहीं सकेंगे। जो शैतान की मान के शिर्क करके मेरे पास आएंगे, उनको जहन्नम से निकलने की कोई शक्ल नहीं होगी, वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में रहेंगे। क्यों? कि मैं अल्लाह तुमसे सूरह निसा की आयत नंबर 116 में वादा कर चुका था, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युश्रक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिक, कि मैं अल्लाह अपनी जात की कसम उठाकर कहता हूं कि मैं मुशरिक को नहीं बख्शूंगा, उसके अलावा जिसको चाहूंगा बख्श दूंगा, शिर्क करने वाले को नहीं बख्शूंगा। आगे फरमाया हां उनके मुकाबले में कुछ लोग हैं, वल्लज़ीन आमनू, वो लोग जो ईमान लाए, वामिलुस सालिहात, अच्छे काम किए, सनुदखिलहुम जन्नात, हम अनकरीब उनको जन्नतों में दाखिल करेंगे, तजरी मिन तख्तिहल अनहार, जिन जन्नतों के सामने नहरें बह रही होंगी, खालिदीन फिया, वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। जिस तरह ये जहन्नुम में हमेशा मुशरिक रहेंगे, ये आले ईमान हमेशा जन्नत में रहेंगे, खालिदीन फिया अबदा, कभी नहीं निकाले जाएंगे, हमेशा हमेशा जन्नत में रहेंगे। अल्लाह फरमाते हैं वादल्लाह हक्का, अल्लाह का वादा सच्चा है, वादल्लाह, अल्लाह का वादा हक्का, हक है, अल्लाह का वादा सच्चा है, अल्लाह ने वादा फरमाया और सच्चा वादा है अल्लाह का। वमन अस्दकु मिनल्लाह कीला, खुदा ताला से ज्यादा किसकी बात सही होगी यार, अल्लाह से ज्यादा भी कोई सही बात करने वाला है, अल्लाह से ज्यादा किसी की बात सही नहीं हो सकती। अल्लाह फरमाते हैं कि शैतान की दोस्ती करने वालों से कह दो कि तुम्हारे लिए जहन्नम है और वहां से बचने की कोई शक्ल भी नहीं है, और शैतान से जान बचाकर ईमान और अमले साले करने वालों को बता दो कि तुम्हारे लिए जन्नत है, वो भी हमेशा के लिए, जन्नत से तुम्हें कोई निकालेगा भी नहीं। कुरान ने दोनों शक्लें बयान कर दी, कुरान का ये ज़ाब्ता और उसूल और सुन्नत तरीका है अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात का, कि अगर रात की बात करते हैं तो दिन को भी समझा देते हैं, ताकि रात दिन समझ मुकाबले में आके बात समझ में आ जाए। नूर की बात करते हैं तो अंधेरे की बात भी करते हैं, जन्नत की करते हैं तो जहन्नम की भी करते हैं, अच्छों की बुरों की तो साथ अच्छों का भी बता दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान और सुन्नत की सच्चाइयों को सुनने समझने के साथ अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए।